गुड मॉर्निंग एंड जय हिंद एवरीवन, वेलकम टू क्लास ऑफ जियोग्राफी। डियर स्टूडेंट्स, द चैप्टर विच इज गोइंग ऑन इज मेजर क्रॉप्स एंड एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट। सो फर्स्ट इन दिस चैप्टर वी आर डिस्कसिंग अबाउट मेजर क्रॉप्स। वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट मेनी क्रॉप्स। सो मेजर मेजर क्रॉप्स, सो वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट राइस, व्हीट एंड मेज। इन टुडेज क्लास वी विल डिस्कस अबाउट मोर क्रॉप्स। सो इट इज माई हम्बल रिक्वेस्ट टू ऑल माई स्टूडेंट्स, प्लीज ओपन द बुक and just come to this topic. So let's start the chapter major crops and agricultural development. So dear students, in this chapter we are going to discuss about many more crops, and the next one is millet. Coarse grain like jowar, bajra, ragi and sorghum are called millet. Millet, coarse grain. These grains have low nutritional value as compared to other cereals. So, jowar, bajra, ragi, sorghum, they are coarse grain. Their nutritional value is low if we will compare it to other cereals like rice, wheat. Then, these crops are grown in areas of high temperature, low rainfall and less fertile and sandy soil. So dear students, when we talk about millet, actually we talk about coarse grains like jowar, bajra, ragi, sorghum. And why they are known as coarse grain? Because their nutritional value is low compared to other cereal crops. And what is the condition needed for the growth of these crops? And that is areas of high temperature, low rainfall and less fertile and sandy soil. The semi-arid parts of the tropical and subtropical regions are best suited for millet cultivation. The semi-arid parts of the tropical or subtropical jo regions hain, uske jo semi-arid parts hain, wo millet cultivation ke liye sabse behtar areas hain. Clear? Again I am repeating. The semi-arid parts of the tropical and subtropical regions are best suited for millet cultivation. Now, about countries. So, the main millet producing countries are India, Niger, China, Nigeria, Mali, Ethiopia, Burkina, Faso, Sudan, Senegal and Chad. These are the main millet producing countries of the world. Millet is used as fodder for domestic animals. ये जो millet है, जो domestic animals हैं, उनके fodder की तरह से use किया जाता है. उनको खिलाने के लिए ये grain grow कराया जाता है.
Clear? Okay. After that, the next one is sugarcane. Dear students, sugarcane is a kind of grass with a thick stem. ये एक तरह का ग्रास है जिसके स्टेम जो है वो थिक होते हैं. इट ग्रोज टू ए हाइट ऑफ अबाउट 3 meters और मोर. ये 3 meter या 3 meter से ज्यादा का ज्यादा हाइट का ग्रो कर सकता है. एंड sugar इज स्टोर्ड इन द स्टेम ऑफ द sugar cane. sugar कहां स्टोर होता है sugar cane के? उसके स्टेम में स्टोर होता है. न्यू sugar cane plants ग्रो फ्रॉम द स्टेम कटिंग ऑफ द ओल्ड प्लांट्स. नए sugar cane plants कैसे ग्रो करते हैं? जब पुराने प्लांट के स्टेम को कट करके उसी से ग्रो कराते हैं. क्लियर? आफ्टर दैट sugar cane probably originated in eastern Asia and was taken to the Middle East and southern Europe by the Arab traders. अगर ये बात करें कि sugar cane सबसे पहले originate कहां से हुआ, तो वो eastern Asia से originate हुआ. उसके बाद वहां से जो अरब ट्रेडर्स थे, अरब के जो ट्रेडर्स थे, वो वहां से मिडिल ईस्ट ले गए और सदर्न यूरोप में ले गए. लेकिन इसका जो ओरिजिनेटेड प्लेस है दैट इज ईस्टर्न एशिया. आफ्टर दैट नाउ सुगर प्लांट नीड्स. देखो सुगर प्लांट को हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट की जरूरत होती है. Land should be level and well-drained, fertile soil. No accumulation of water in the field. Field में water के accumulation की जरूरत नहीं है. So hot and humid climate, level land and well-drained, fertile soil. No accumulation of water in the field. That sugarcane plant needs. Now about main sugarcane producing countries, and they are Brazil, India, China, Thailand, USA, Pakistan, and Mexico. These are the main sugarcane producing countries. But dear students, sugar cane अब लगभग सभी जगह पे ग्रोन कराया जाता है. Nowadays sugar cane is grown almost everywhere. But then also Brazil, India, China, Thailand, USA, Pakistan and Mexico, these are the main sugar cane producing countries of the world. Now the next crop, next major crop is cotton. Dear students, cotton has its origin in India. Cotton ko India mein hi origin kiya gaya, India mein hi originate kiya gaya. It was first cultivated during the period of the Indus Valley Civilization. Sabse pehle Indus Valley Civilization ke period mein hi isko cultivate kiya gaya pehli baar. Or you know, cotton is very important raw material and main raw material for the cotton textile industry. Cotton textile industry के लिए जो main raw material है वो cotton है. And it is also the most widely used fiber to make cloth. कपड़ों को बनाने के लिए जो सबसे ज्यादा जिस fiber का use करते हैं that is cotton. Now the quality of raw cotton. Dear student, the quality of raw cotton depends on the length of the fiber. Cotton की जो quality है वो किन चीजों पर depend करती है? तो इसके length पे, इसके fineness पे, ये कितना luster है उस पर depend करता है, इसके softness पे, इसके strength पे, इसके color पे और इसके clearness पे. So the quality of raw cotton depends on the length of the fiber, its fineness, luster, softness,
strength, color and clearness. Cotton is usually grown as an annual crop. Cotton को annual crop की तरफ से grow कराते हैं, है ना, पूरे साल इसका growth होता है annual crop की तरह से. After that, cotton plant needs. तो देखो, temperature should be high of about 27 degree Celsius. जब cotton grow कर रहा है, during the growing period. What about rainfall? So rainfall of about 60 centimeter and 200 centimeter in frequent showers. 60 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर के आसपास होना चाहिए फ्रीक्वेंट शावर्स के साथ. फर्टाइल वेल ड्रेन्ड सॉयल कैपेबल ऑफ रिटेनिंग मॉइस्चर इज नीडेड. फर्टाइल वेल ड्रेन्ड सॉयल कैपेबल ऑफ रिटेनिंग मॉइस्चर, दोज आर नीडेड फॉर कॉटन प्रोडक्शन. देन ड्राई क्लियर and sunny weather during the time of ripening of the cotton balls. Weather kaisa hona chahiye? Dry, clear or sunny. Jab during the time of ripening of the cotton balls ke ripen ke samay jo hai, is tarah ka weather hona chahiye. Dry, clear and sunny. Now about main cotton producing countries, they are USA, China, India, Pakistan, Brazil, Egypt, Sudan, Mexico and Uzbekistan. These are the main cotton producing countries. Cotton is usually grown on small farms. देखो cotton जो है ना वो small farms पे grow कराया जाता है, ठीक है, और इसीलिए मशीन्स हैव लिमिटेड यूज, इसलिए बहुत ज्यादा मशीन की जरूरत नहीं पड़ती. लेकिन जब बात यूएसए की हो, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की हो, सो इट इज ग्रोन ऑन लार्ज ई स्टेट्स, बहुत बड़े बड़े एरियाज में इसको ग्रोन कराते हैं और इसीलिए वहां पर वाइडली मशीन्स यूज होता है, बहुत ज्यादा मशीनों का यूज होता है. लेकिन बाकी देशों में ये स्मॉल फार्म्स में ग्रो कराते हैं, वहां पे मशीनों की जरूरत नहीं होती. बट इन यूएसए इट इज ग्रोन ऑन लार्ज ई स्टेट एंड मशीन्स आर वाइडली यूज्ड. उसके बाद जो नेक्स्ट क्रॉप है वो भी एक फाइबर है. सो जूट इज द सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट वेजिटेबल फाइबर आफ्टर कॉटन. जूट जो है कॉटन के बाद सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वेजिटेबल फाइबर है. एंड यू नो इट इज ऑल्सो नोन एज द गोल्डन फाइबर. जूट को गोल्डन फाइबर भी कहा जाता है, यहां तक कि जूट इज कॉल्ड द ब्राउन पेपर ऑफ होलसेल ट्रेड एज इट इज मोस्टली यूज्ड टू मेक पैकिंग मटेरियल्स. होलसेल ट्रेड की बात करें तो जूट को ब्राउन पेपर कहा जाता है. क्यों ब्राउन पेपर कहा जाता है? क्योंकि ज्यादातर यह पैकिंग मटेरियल्स के रूप में यूज होता है, पैक करने के काम, मटेरियल्स को पैक करने के काम में आता है. एंड यू नो इट इज चीपेस्ट, इट इज द चीपेस्ट फाइबर विच कैन बी डाइड बट नॉट इजिली ब्लीच्ड. ये सबसे सस्ता फाइबर है जिसको डाई किया जा सकता है लेकिन इजिली ब्लीच नहीं होता, और इसीलिए इट इज इन ग्रेट डिमांड. ओके, एंड जूट ग्रोज वेल इन अ वार्म एंड वेट क्लाइमेट. वार्म और वेट क्लाइमेट में जूट बेहतर ग्रो करता है. अलुवियल सॉयल रिच इन सॉल्ट is suitable. Alluvial soil बहुत suitable है. However, deltaic soil, which is renewed every year by floods, is ideal for its cultivation. ठीक है, वो deltaic soil जो हर साल
फ्लड के द्वारा रिन्यू हो जाता है वो जूट कल्टीवेशन के लिए आइडियल है। जूट वैसे मार्च और अप्रैल में सोन किया जाता है। इट्स स्टेम्स आर कट इन अगस्त और सितंबर, अगस्त और सितंबर में इसके स्टेम कट कर लिए जाते हैं। जूट ग्रोइंग एंड हार्वेस्टिंग रिक्वायर एबंडेंट लेबर। देखो जूट को ग्रो कराते समय और इसको हार्वेस्ट करते समय बहुत ज्यादा लेबर की जरूरत पड़ती है। दिस इज रीडली अवेलेबल इन द डेंसली पॉपुलेटेड ट्रॉपिकल एरियाज वेयर इट इज ग्रोन। और जहां जहां जूट को ग्रोन कराते हैं वो एरियाज डेंसली पॉपुलेटेड हैं, वहां पे पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, उन्हीं एरियाज में इसको ग्रोन कराते हैं, इसीलिए लेबर की कोई प्रॉब्लम नहीं होती। नाउ द मेन जूट प्रोड्यूसिंग कंट्रीज आर इंडिया, बांग्लादेश, ब्राजील, ताइवान, चाइना, थाईलैंड एंड मलेशिया। दीज आर द मेन जूट प्रोड्यूसिंग कंट्रीज। और अगर इंडिया और बांग्लादेश की बात करें सो इंडिया एंड बांग्लादेश आर द लीडिंग जूट प्रोड्यूसर्स इन द वर्ल्ड। इंडिया एंड बांग्लादेश दे आर द लीडिंग जूट प्रोड्यूसर्स इन द वर्ल्ड। दुनिया के सबसे बड़े जूट प्रोड्यूसर्स हैं इंडिया और बांग्लादेश। नाउ अनदर वेरी इंपॉर्टेंट बेवरेज क्रॉप, दिस क्रॉप इज ऑल्सो माई फेवरेट, दैट इज टी। सो टी इज प्रिपेयर्ड फ्रॉम द लीव्स ऑफ ए ट्रॉपिकल श्रब विच इज नेटिव टू द हिल स्लोप्स ऑफ मॉनसून एशिया। टी जो है वो कैसे प्रिपेयर करते हैं, फ्रॉम द लीव्स ऑफ ए ट्रॉपिकल श्रब, एक ट्रॉपिकल श्रब के लीव्स से प्रिपेयर करते हैं जो कि मानसून एशिया के हिल स्लोप्स में पाए जाते हैं। वैसे सबसे पहली बार अगर ये कहा जाए कि ये ओरिजिनेट कहां हुआ, सो इट्स कल्टीवेशन प्रोबेबली ओरिजिनेटेड इन द चैंग जियांग वैली ऑफ चाइना। इसका मतलब टी जो है सबसे पहले ओरिजिनेट हुआ वो कंट्री था चाइना, और चाइना के चैंग जियांग वैली में। और यू नो टी इज अ पॉपुलर ड्रिंक इन मोस्ट ऑफ द ब्रिटिश कॉमनवेल्थ कंट्रीज। जितने भी ब्रिटिश के कॉमनवेल्थ कंट्रीज हैं वहां पर टी बहुत पॉपुलर है। इंडिया में इट इज वेरी वेरी पॉपुलर इन इंडिया ऑल्सो। टी इज अ बेवरेज क्रॉप ग्रोन ऑन प्लांटेशन। टी एक बेवरेज क्रॉप है जो प्लांटेशन की तरह से ग्रो कराते हैं। नाउ टी प्लांट नीड्स स्लोपिंग लैंड टू अवॉइड वॉटर लॉगिंग। टी जो है उसको स्लोपिंग लैंड की जरूरत होती है जहां पे वॉटर जो है वो रन करके आगे चला जाए, वॉटर लॉगिंग ना हो। टेम्परेचर लगभग 25 डिग्री सेल्सियस सबसे ज्यादा सुटेबल है। एनुअल रेनफॉल की बात करें दैट शुड बी अबाउट 250 सेंटीमीटर वेल डिस्ट्रीब्यूटेड थ्रू आउट द ईयर, 250 सेंटीमीटर के आसपास, लेकिन वो प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट हो पूरे साल। डीप वेल ड्रेन्ड फर्टाइल सॉयल दैट इज नीडेड, चीप लेबर फॉर पिकिंग द लीव्स। टी को जो है लीव्स को पिक करना पड़ता है, उसको तोड़ना पड़ता है, तो उसके लिए चीप लेबर की जरूरत पड़ती है। यू नो टी पिकिंग इज स्किलफुल जॉब विच रिक्वायर्स पेशेंस एंड जजमेंट। ये जो टी पिकिंग है ये बहुत स्किलफुल जॉब है जहां पे बहुत पेशेंस की जरूरत है और जहां पे आपको सही डिसीजन की जरूरत है, जजमेंट की जरूरत है। वैसे यूजुअली इट इज डन बाय वुमेन। टू टेंडर लीव्स एंड बड आर यूजुअली प्लग्ड फ्रॉम ईच स्टेम। हर स्टेम से दो टेंडर लीव्स और बड इसको प्लग किया जाता है, तोड़ा जाता है। ये जो पिकिंग सीजन है
is from March to December. अगर इंडिया की बात करें, the tea leaves are plucked once in a fortnight. इंडिया में जो tea leaves है, हर बार रात में एक बार उसको प्लग किया जाता है. जबकि चाइना की बात करें, the tea leaves are plucked 3 or 4 times in a year. 3 या 4 बार एक साल में चाइना में टी लीव्स को प्लग किया जाता है. ओके, सो दीज आर द कंडीशंस. नाउ द मेन टी प्रोड्यूसिंग कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड आर चाइना, इंडिया, श्रीलंका, केन्या, जापान, इंडोनेशिया एंड बांग्लादेश. नाउ अडेज मॉडर्न मशीन्स आर यूज्ड टू प्रोसेस द टी लीव्स. आज के डेट में मॉडर्न मशीन्स की जरूरत यूज करते हैं लोग टी लीव्स को प्रोसेस करने के लिए. प्रॉपर रोलिंग, फर्मेंटिंग एंड ब्लेंडिंग ऑफ टी लीव्स गिव इट द रिक्वायर्ड फ्लेवर. प्रॉपर रोल कर लें, उसको फर्मेंट होने दें और ब्लेंड कर दें. इस सबको मिलाकर जो है, जो टी का टेस्ट जो है, फ्लेवर जो है, वो बेहतर होता है, वो बेस्ट होता है. Now the another important beverage crop is coffee. The coffee plant is the native of the highlands of southern Ethiopia. Coffee plant की बात करें तो southern Ethiopia के highlands में सबसे पहले वहां पे पाया गया, वहां से originate हुआ. And आपको पता है कि इसका नाम coffee कैसे पड़ा? The name coffee has been derived from the highland district of Kaffa, where it was first found. सबसे पहले दुनिया में कफ्फा डिस्ट्रिक्ट में यह पाया गया और इसीलिए इसका नाम कॉफी हो गया. And you know, now coffee is a popular drink. Coffee powder is obtained by, अब कॉफी पाउडर कैसे मिलता है? Grinding the roasted coffee beans or berries. ये जो coffee beans और berries होते हैं, पहले उसको roast किया जाता है और roast करने के बाद जब उसको grind करते हैं तो coffee powder बन जाता है. It is widely cultivated on the lower hill slopes of the tropical regions. ये जो tropical regions के lower hill slopes हैं, वहां पर सबसे ज्यादा cultivation होता है coffee का. Now, coffee plant needs average temperature should be 22 degrees Celsius, annual rainfall ranging between 150 centimeter and 250 centimeter, annual rainfall 150 centimeter से 250 centimeter के बीच में होना चाहिए. Well-drained loamy soil with high humus content derived from igneous rocks. After that, shelter from direct sunlight. Dear students, coffee का जो crop होता है, उसको direct sunlight से बचाना पड़ता है. That's why shady trees are planted in the plantations to give shade to the coffee plant. इसलिए क्या करते हैं, जहां पे coffee का plantation होता है, उसके चारों तरफ वो shady trees plant कर देते हैं, जिससे coffee के प्रोडक्शन पे, कॉफी के क्रॉप पे डायरेक्ट सनलाइट ना पड़े और उसको शेड मिलता रहे, जिससे कॉफी प्लांट बेहतर ग्रो कर पाए. नाउ ब्राजील इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर एंड एक्सपोर्टर ऑफ कॉफी इन द वर्ल्ड. सबसे बड़ा प्रोड्यूसर और सबसे बड़ा एक्सपोर्टर वो कौन है? दैट इज, दैट कंट्री इज ब्राजील. अदर कॉफी प्रोड्यूसिंग कंट्रीज आर कोलंबिया, इंडिया, अंगोला, इथियोपिया, मैक्सिको, कोट डिवरी एंड ईस्ट अफ्रीका. ठीक है, एंड यूएसए. यूएसए इज द लार्जेस्ट इंपोर्टर ऑफ कॉफी इन द वर्ल्ड. जैसे ब्राजील सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है, प्रोड्यूसर तो है ही है ब्राजील, सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है, उसी तरह से यूएसए सबसे बड़ा इंपोर्टर है कॉफी का इन द वर्ल्ड. ओके, so dear students, today mainly we discussed about different crops.
crops like millet, cotton, jute, tea and coffee. Now in next class we will discuss about more crops and then we will discuss about agricultural development. Till then, please read all the topics carefully and try to understand the different aspects, different conditions required for production of different crops. So, thank you and have a nice day, dear students.